हे गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ गोभी फ्राई। उसके लिए मैंने गर्म पानी में थोड़ा सा नमक और गोभी डाल के और उसको अच्छे से बॉईल कर लिया। और उसके बाद पानी में से गोभी निकाल कर उसमें एक अंडा डाल के और फिर नमक, मिर्च, हल्दी और जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़े से जीरा और अजवाइन डाल के उसको अच्छे से मिला लिया। और उसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लावर भी डाल दिया मैंने। उसको अच्छे से मिलाकर गरम गरम तेल में उसको फ्राई करके उसको हॉट सर्व किया और फिर बहुत टेस्टी था। मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया।